रास्ते से जाते थे देखा कि एक पक्षी मौत हो गई। तो इस पक्षी को अच्छी तरह से उठाए और हम उसको एक पत्ते पर रखे और इसको हम रोड के साइड जंगल में सही तरह से किसी गाड़ी की चपेट में नहीं आए। बेचारा का मौत हो गया है।